बदलते मौसम की वजह से इन दिनों अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ रही है। इस संबंध में राजधानी देहरादून के रायपुर अस्पताल के वरिष्ठ बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर SK झा का कहना है कि इन दिनों सभी को अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। इस मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार, फंगल इन्फेक्शन आदि के मरीज ज्यादा आते हैं। ऐसे मौसम में बच्चों व बड़ों दोनों को ही एहतियातन गर्म कपड़े ही पहनने चाहिए, क्योंकि इन दिनों दिन के समय गर्म व सुबह शाम ठंड रहती है, जिससे लोग लापरवाही करते हैं और बीमार होते हैं। वहीं बच्चों में भी उल्टी, दस्त, खांसी, जुकाम ज्यादातर होता है, जिससे बचाव के लिए पानी उबाल कर पीना चाहिए, खाना ताजा खाएं और कपड़े पूरे पहने। मौसम जैसे जैसे बदल रहा है वैसे बच्चों में प्रॉब्लम आ सकती है या बड़ों में भी प्रॉब्लम आती है। पानी उबाल के पिएं या पानी का संक्रमण की स्थिति से बचा जाए। दूसरा, मौसम में जैसे कि अभी कम कपड़े ना पहना जाए, गर्म कपड़ा पहना जाए, खाना ताज़ा खाया जाए, क्योंकि ऐसे में पेट की प्रॉब्लम या फिर खांसी जुकाम की प्रॉब्लम होती है मौसम चेंज होने पे। तो बच्चों में यूजुअली उल्टी और ये तमाम चीज़ों की प्रॉब्लम होती है या पेट का इन्फेक्शन। तो बच्चों को निश्चित रूप से फास्ट फूड या ऐसे चीज़ों से बचना है। इतना रखा जाएगा एहतियात तो ठीक रहेंगे बच्चे। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। उत्तराखंड की तमाम छोटी बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।